तो कैसे हो दोस्तों, स्वागत है एक और मिनी ब्लॉग में। आज है संडे और मैं घर में बैठा बैठा बोर हो रहा था, तो सोचा क्यों ना कहीं घूमने जाए। फिर क्या, मैंने अपना बाइक निकाला और निकल गया घर से। रास्ते में मिल गया मुझे ये रेलवे फाटक। तो मैं सोचने लगा, घर से तो निकल गया पर जाऊँ कहाँ। फिर सोचा क्यों ना आज नेचर का मजा लिया जाए इस बारिश में। तो मैं निकल गया हाजी मलंग माउंटेन पर। थोड़ी दूर आगे जाने पर मुझे एक पारासेट नदी दिखा जिसमें पानी बहुत तेज बह रहा था। उसके बाद पहाड़ों के बीच में मैं अपने बाइक से इतने अच्छे मौसम का एंजॉय करने लग गया। इसी पर मुझे एक विचार आ गया, इंसान को कभी भी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, क्योंकि पहाड़ से निकली नदी किसी से भी रास्ता नहीं पूछती कि समंदर कहाँ है। इस मिनी ब्लॉग का सेकंड पार्ट कल आएगा, तब तक के लिए बाय बाय।